चब रहे हैं। मुझसे तो बोला भी नहीं जा रहा। गले की ये जलन मौसम की तब्दीली का नतीजा है, पर परेशान मत हों, क्योंकि इसका सबसे सस्ता और बेहतर हल आपके किचन में मौजूद है। कुदरत ने अदरक के अंदर शिफा बख्श जिंजरोल जैसे ताकतवर मुरक्कबात रखे हैं, जो गले पर जाते ही अपना जादुई असर दिखाते हैं। इनका कुदरती एंटीबैक्टीरियल एक्शन गले के जरासीम को खत्म करके सोजन और दर्द को जड़ से मिटा देता है। खांसी तो मेरी एक प्याली चाय से गायब हो जाएगी, लेकिन असली कमाल मेरे शोगॉल का है, जो मैदे की गैस को भी टिकने नहीं देते। सेहतमंद रहें और कुदरती इलाज अपनाएं। इस मुफीद मालूमात को अपने प्यारों के साथ शेयर करें और हमारे पेज को फॉलो करें।